तो एक पहलगाम जैसी घटना मुंबई के मीरा रोड से सामने आ रही है, जहाँ पे एक अंडर कंस्ट्रक्शन साइट पे 2 गार्ड्स की ड्यूटी लगी थी। सब कुछ नॉर्मल लग रहा था, लेकिन सुबह के 4 बजते ही एक मुस्लिम आदमी वहाँ पे आ जाता है और जो 2 गार्ड्स थे उनसे कलमा पढ़ने को बोल। ये वैसी ही घटना जैसे पहलगाम में हुई थी, जहाँ पे उन टेररिस्ट ने कलमा पढ़ने को बोला था और जो लोग कलमा नहीं पढ़ पाए थे उनका आपको पता ही है। और यहाँ भी सेम चीज करी गई, जैसे ही वो 2 गार्ड्स कलमा नहीं पढ़ पाए वैसे ही उस आदमी ने चाकू निकाला और उन दोनों गार्ड्स पे अटैक कर दिया और वो दोनों गार्ड्स बहुत ही बुरी तरीके से इंजर्ड हो गए और अभी के लिए वो जिंदगी और मौत से हॉस्पिटल में लड़ रहे हैं।